हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हमारे पास एक प्रोडक्ट है जो कि शॉप से परचेज किया है, तो इसकी अनबॉक्सिंग तो पहले ही हो चुकी है। चलिए देख लेते हैं इसे फिलहाल। तो ये है प्रोडक्ट हमारे पास, यामाहा एंड PSR i400 कीबोर्ड है जो कि 17,000 के आसपास इसकी कॉस्ट है। 61 की पैड वाले हैं, की नोट वाले हैं, 61 वाले हैं। इसमें कि पिच बैंड, मास्टर वॉल्यूम, पावर नॉब, वॉल्यूम एडजस्टर यहाँ पे 2 दिया हुआ है, बैलेंस 1 बैलेंस 2, और बहुत सारे यहाँ पे टेम्पो बटन, स्टॉप स्टार्ट प्ले, ड्रम बार, 1 2 3 4 पैड वगैरह के लिए, मेमोरी बैंक, और यहाँ पे 4 मेमोरी दिया हुआ है। ऊपर रियाज वॉइस, सॉन्ग्स, म्यूजिक डेटाबेस, कैटेगरी, एंड यहाँ पे आपको ये जो इसके सॉन्ग्स टोन रिदम है उसके स्टाइल में दिए हुए हैं, कहाँ से कहाँ कौन सा है। तो इंडियन में देखें तो 30 वॉइस है, और स्टाइल में देखें तो 35 स्टाइल में है। बाकी इधर PSR का लोगो है, PSR का मॉडल नंबर लिखा हुआ है। प्राइस शॉप पे ये लिखा हुआ था, और इसको बैग से अगर बाहर निकालें तो ये बैग से आगे है बाहर, और कुछ इस तरह का लुक रहेगा इसका। वहीं अगर बैक साइड को देखें, बैक साइड में यामाहा लोगो के साथ इधर PSR i400, और यहाँ पे USB एंड सस्टेन पैडल प्लस फोन आउटपुट इनपुट का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके साथ मिलता है इसका ओनर्स मैनुअल। तो कुछ यूँ स्टैंड पे लगेंगे म्यूजिक के जो भी वो रहेंगे। यहाँ पे लगेगा DC, पावर ऑन होगा, ऑन करते ही कुछ यूँ हारमोनियम साउंड, ये वॉल्यूम थोड़ा सा कम रखते हैं। तो दोस्तों, तो ये है मेरे लाइफ का पहला है ये मेरा कीबोर्ड। इससे पहले मैंने कभी टच नहीं किया, कभी स्कूल में हारमोनियम वगैरह छू दिया होगा, वो अलग बात है। करेंगे अच्छे से इसका ओवरव्यू।
यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सहना है। अगर आपको परचेज करना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।